हूँ तुहाडे सामने जाकरी दुनिया का बहुत वड्डा नाम, बल्कि इंज क्यों ना आखा अजीम बाप का अजीम बेटा, जाकर बाप का जाकर बेटा, आली जनाब के बला जाकर अलबैत गुलाम कंबर जाफरी साहब जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान फरमाएंगे। और फिक्स 2 बजे बहरुल मसाइब जाकर अलबैत अल्ताफ हुसैन मिलसी, जाकर अलबैत सादिक शराजी साहब अहमंगोवाल और जाकर अलबैत अकील हैदरी साहब जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान फरमाएंगे। किबला दी आमद करो, नारा तकबीर, नारा रिसालत, दोए हाथ चा के नारा हैदरी। किबला जाकर अलबैत गुलाम कमर जाफरी साहब जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान। ठीक है, दोहे बज़हूरे हुज्जत खुदा, अल्लाहुम्मा कुल्ले वलीकल हुज्जत इब्न अल हसन सलवातुका अलैहि वला अबाएहि फी हाज़िहि सआत व फी कुल्ले सआतिम वलियम व हाफिज़म वकायदम व नासिरम व दलीलम व ऐन हता तुस्किनाहु अरज़क़तुहु व ज़ुमतअहु फ़ीहा तवीला। या रब मुहम्मद व आल मुहम्मद व अजिल फ़रज आल मुहम्मद, अदरकनी अदरकनी आविसनी आविसनी फ़ी सबीलिल्लाह। रब सल्ली अला मुहम्मदिम व आल मुहम्मद बबाज़े बुलंद सलवात। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हैदरी यक ज़ुबान कुल्ले ईमान, नारे हैदरी। हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, आले मोहम्मद दुश्मन तलानत, आले मोहम्मद दुश्मन तलानत, बवाज़े बुलंद सलवात। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम सलवात। अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला सैयदिल अंबिया वल मुरसलीन सलवा। सैयदिना शफी लनुबिना व तबीब कलुबिना अबिल कासम मुहम्मद। अस्सलातु वस्सलामु अला Yeah।
غریب مقبول کربلا غیرو کفن کوئی نہیں ملیا الذی کال وقت ودائی من الخیام یا زینب یا مکلسوم یا سکینات علیک النوم منی سلام سلوان اما بسم اللہ بسم اللہ بہت مہربان تھوڑی جی منت اگے آ جاؤ اس میں اگے آ جاؤ جی بسم اللہ بسم اللہ اگے آ جاؤ جی بزرگاں دی منت منو اگے آ جاؤ میں نہیں کیا بڑی مہربانی انہاں دی تھوڑا جا اگے آ جاؤ جی بسم اللہ بہت مہربانی مالک تہاڈی زندگی دراز کرے حیدری اما بعدو فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان الحسین مصباح الہدى وسفینۃ النجاۃ صلوات بہت مہربانی توجہ ہو گئی بڑی جلدی دے نال میں نعت کے قرآن دیاں دو تو تین آیتاں دی تلاوت فرما کے بہت مہربانی اور اس تو بعد ذکر مصائب طالب دعا بزرگ بیٹھے ہو میری خوش نصیبی ہے کہ میرے سامنے زیادہ تعداد بزرگاں دی بیٹھی ذاکری دعویٰ نہیں آزادار ہاں آزادار دا پتر ہاں اور اس تو وڈا نشان ادر ہے ہی کوئی عقیدے والا بندہ توجہ ہے جی مجلس حسین عبادت واسطے پڑھی جاندی ہے مجلس حسین عادت دا نام نہیں مجلس حسین عبادت دا نام مجلس حسین نجات دا نام ہے توجہ ہے جی اے عام دنہ دے ویچ امام بھر گئے مگر جس ویلے ممبر رسول پاک دا لگ جائے تے ذکر حسین بادشاہ دا ہوئے پھر اے امام بھر گاوی ہے ایک درجہ ود جاندہ ہے اے خیمہ حسین ہے بہت مہربان ہے بہت مہربان میں ایک لمحہ بھی توڑا ضائع نہیں کرنا مجلس حسین ایک پیغام دا نہ آئے توجہ ہے جی دورے حاضر دی جڑی ضرورت ہے بیداری ہے وہ توڑے تک پہنچانا چاہنا مجلس حسین ایک پیغام دا نا ہے مجلس حسین ایک نظام دا نا ہے مجلس حسین ایک قانون دا نا ہے توجہ ہے جی تھوڑا جا بولنا ہے بولن دے نال عبادت دے درجے بلند ہوتے ہیں ویسے یہ بندہ بہ جے تھے تاہم عبادت ہے بزرگو مالک توڑی زندگی دراز کرے بندہ بہ جے بھائی مختار جی بندہ بہ جے تاہم عبادت چچا جی بندہ بہ کے ٹور جے تاہم عبادت قسم قرآن دی الیکشن قریب ہے ٹول واج جانے نے نگارے واج جانے نے کوئی ایدر ایم میں نے آ رہا ہے کوئی ایدر ایم پی کی آ رہا ہے جناب چار چار گھنٹے دا جلسہ ممبر گواہ ہے وہ چار گھنٹے ایک پاسے مجلس حسین دا لمحہ ایک پاسے آئے ہائے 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 بولو یار تو جو ہے وہ تھے چار گھنٹے بندہ بیندہ ہے پٹھیاں دا ٹائم بھی گیا چاچا جی تارہ بھی لیٹ ہو گئی ہیں گال کیے ایم این اے صاحب لیٹ نے نراز نہ ہو جان آفرین مسلمان تیرے تھے تا
ਤੈਨੂੰ ਐਮ ਐਨ ਏ ਦੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੈ, ਰਸੂਲ ਦੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਦਾ? ਆਏ ਹਾਏ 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 ਹੈਦਰੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਇੱਕ ਲੰਮਾ ਵੀ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਮਜਲਸ ਏ ਹੁਸੈਨ, ਬਹਿ ਜਾ ਪੁੱਤ। ਮਜਲਸ ਏ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਮਕਸਦ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਮਜਲਸ ਏ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਨਿਜ਼ਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਮਜਲਸ ਏ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਕਾਨੂੰਨ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਪਾਗਲ ਨਹੀਂ, ਕਮਲੇ ਨਹੀਂ, ਜੱਲੇ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਅਸੀਂ ਇਤਨਾ ਖਰਚ ਖਰਾਜਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸੰਗਤਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਜ਼ਾਕਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ, ਲੰਗਰ ਪੱਕ ਰਿਹਾ, ਮਜਲਸ ਅਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਾਤਮਦਾਰੀ ਹੈ, ਮਾਤਮਦਾਰੀ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਕੱਲਿਆਂ ਨਹੀਂ, ਨਾਲ ਪਰਦਾਦਾਰ ਵੀ ਨੇ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ। ਇਨਸਾਨ ਕਿਸੇ ਬੁੱਲ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰਵੀਂ, ਅਸੀਂ ਗੈਰਤਮੰਦ ਹਾਂ, ਕਿਉਂ? ਅਸੀਂ ਗੈਰਤਮੰਦਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਮੈਂ ਮੁਤਮਿਨ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਮੁਤਮਿਨ, ਖੈਰਾਤ ਮਿਲ ਗਈ। ਅਸੀਂ ਗੈਰਤਮੰਦਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਪਰਦਾਦਾਰ ਨਾਲ, ਸੈਯਦਜ਼ਾਦੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਨੀਜ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਸੀਂ ਪਾਗਲ ਨਹੀਂ, ਕਮਲੇ ਨਹੀਂ, ਜੱਲੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂ? ਮਜਲਸ ਏ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਪੈਗਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਮਜਲਸ ਏ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਨਿਜ਼ਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਮਜਲਸ ਏ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਕਾਨੂੰਨ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਪੈਗਾਮ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ? ਸੀਨਾ ਆਪਣਾ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰਨੇ ਆ, ਸਾਰਾ ਆਪਣਾ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰਨੇ ਆ, ਕੰਡ ਆਪਣੀ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰਨੇ ਆ, ਕਿਉਂ? ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜ਼ਮਾਨਾ ਸਾਡਾ ਤਲਕ ਮਕਤੂਲ ਨਾਲ ਏ, ਕਾਤਲ ਨਾਲ ਨਹੀਂ। ਆਏ ਹਾਏ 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 ਹਾਏ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ, ਹੈਦਰੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਅਸੀਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪੈਗਾਮ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਾਲਿਓ, ਸਾਡਾ ਤਲਕ ਮਕਤੂਲ ਨਾਲ ਏ, ਕਾਤਲ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਤਲਕ ਮਜ਼ਲੂਮ ਨਾਲ ਏ, ਜ਼ਾਲਮ ਨਾਲ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀਦ 'ਤੇ ਮਾਰਨਾ, ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮਕਤੂਲ ਦੱਸ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜੀ, ਫਜ਼ਾਇਲ ਦੇ ਜੁਮਲੇ। ਫਿਰ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੂੰ ਕੋ ਬੇਜੁਰਮ ਬੇਖਤਾ ਮਕਤੂਲ ਦੱਸ। ਅਸੀਂ ਮਜ਼ਲੂਮ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਜ਼ਾਲਮ ਨੂੰ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੱਸ? ਤਵੱਜੋ ਹੈ, ਜੇ ਤੂੰ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਵਿੱਚ ਏ, ਫਿਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਸਾਬਤ ਕਰਕੇ ਦੇ। ਜੇ ਮਕਤੂਲ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਵਿੱਚ ਏ, ਫਿਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮਕਤੂਲ ਸਾਬਤ ਕਰਕੇ ਦੇ। ਅਸੀਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਇਤਨਾ ਖਰਚ ਖਰਾਜਾਤ ਕਰਕੇ, ਪਰਦਾਦਾਰ ਨਾਲ, ਧੀਆਂ ਨਾਲ, ਅਸੀਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜ਼ਮਾਨਾ ਸਾਡਾ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚ ਆਉਣਾ ਫਜ਼ੂਲ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਫਜ਼ੂਲ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਜ਼ੰਜੀਰ ਚਲਾਉਣਾ ਫਜ਼ੂਲ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਸਰ ਦਾ ਜ਼ਰਬ ਦੇਣੀ ਫਜ਼ੂਲ ਨਹੀਂ, ਸੀਨੇ ਦੀ ਜ਼ਰਬ ਦੇਣਾ ਫਜ਼ੂਲ ਨਹੀਂ, ਮਾਤਮਦਾਰੀ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਨਾ ਫਜ਼ੂਲ ਨਹੀਂ। ਚਾਹੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਮਾਤਮਦਾਰੀ ਜਾਰੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਸਰਦੀ ਹੈ, ਮਾਤਮਦਾਰੀ ਜਾਰੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਗਰਮੀ ਹੈ, ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਜਾਰੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ? ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਜ਼ਮਾਨਾ ਸਾਡਾ ਤਲਕ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਏ, ਯਜ਼ੀਦ ਨਾਲ ਏ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ, ਕਿ ਸਾਡਾ ਤਲਕ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਏ, ਯਜ਼ੀਦ ਨਾਲ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਇਹ ਹੀ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ, ਦੌਰ ਦੀ ਇਹੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਦਾ ਸ਼ਊਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਮਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਭਟਕ ਰਹੇ ਨੇ ਹੁਰ, ਕੋਈ ਦਰੇ ਨਜਾਤ ਤੇ ਆ ਜਾਏ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ, ਕਿਉਂ? ਵਕਤ ਦਾ ਹੁਸੈਨ ਪਰਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਸਾਡੀ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ ਕਿ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਦਾ ਇੱਕ ਐਸਾ ਸ਼ਊਰ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾਏ ਕਿ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਭਟਕੇ ਹੋਰ ਦਰੇ ਨਜਾਤ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਆ ਜਾਣ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਅਸ਼ਫਾਕ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਜ਼ਾਵੀਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਪੀ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ, ਕਈਆਂ ਬੰਦਿਆਂ ਸ਼ਾਇਦ ਵੇਖਿਆ ਹੋਵੇ, ਦਾ ਵੇਖਿਆ ਜੀ, ਲੋ ਤਸਦੀਕ ਹੋ ਗਈ। ਬੜੇ ਹੀ ਦਨਾ ਬੰਦੇ ਸਨ ਉਹ, ਬੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦਨਾ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ, ਬੜੇ ਇਲਮ ਵਾਲੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਆ ਕੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਪੁੱਛਿਆ, ਕਿਬਲਾ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਬੜਾ ਮਕਬੂਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਬੜਾ ਦਿਲ ਖੁਸ਼ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਕਿਹੜਾ? ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਮਜ਼ਹਬੀ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਕਰੋ। ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਿਆ ਜੀ ਕਿਬਲਾ ਬੜੇ ਦਾਨਿਸ਼ਮੰਦ ਹੋ, ਬੜੇ ਇਲਮ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਸ ਮਸਲਕ ਨਾਲ ਤਲਕ ਹੈ? ਬੋਲਿਓ ਯਾਰ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਇੱਕ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਪੈਗਾਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਮਜਲਸ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ, ਪੈਗਾਮ ਪਹੁੰਚਾ ਰਿਹਾ।
तवज्जो है जे पैगाम पहुँचा रहा किबला मनु तुहाडे मसलक का पता नहीं तुसी किस मसलक नाल तलक रखना चाहते हो तलक रखते हो अहले सुन्नत हो या अहले तशी हो अहले हदीस हो किबला मुस्कुराए उन्हें आखा बंदा खुदा तेरे सवाल दे विच वजन नहीं पिछे रह गए हो तवज्जो है तेरे तेरा सवाल दम नहीं रखता बंदा परेशान हो गया उन्हें आख्या किबला ये दम वाली कि गल है ये वजन वाली कि गल है मैं तुहाडे कोलो तुहाडा मसलक पूछया है उस वेले किबला मुस्कुरा के आंदे ने बंदा खुदा तू पुछना चाहना है कि मैं अहले तशी हाँ तू पुछना चाहना है कि मैं अहले सुन्नत हाँ ना मैं अहले तशी हाँ ना मैं अहले सुन्नत हाँ ना मैं अहले हदीस हाँ बंदा खुदा ये गल्लां करबला तू पहले सन करबला तू बाद अगर मसलक पूछना चाहना है तो फिर दो ही मसलक ने एक हुसैन आला एक यजीद आला बहुत मेहरबानी बस सलाम बहुत मेहरबानी बहुत मेहरबानी बहुत मेहरबानी तवज्जो है जी करबला तो बाद दो ही रस्ते ने एक यजीद आला एक हुसैन आला हुण बंदा खुदा तेरी अपनी मर्जी तू यजीद का होके मर जा या हुसैन का होके मर जा बहुत मेहरबानी जी बहुत मेहरबानी मैं इत्थे भी छड्ड जावां ते मैं मुतमिन तवज्जो है क्योंकि मजलस ए हुसैन बनाण दा नाम नहीं मजलस ए हुसैन पैगाम पहुँचाण दा नाम पैगाम पहुँच जाए नजात वास्ते काफ़ी तवज्जो है जी गल ए ज़हन विच रखनी है जिहड़े मैं जुमले तुहाडे तक पहुँचाए ने कि साडा तलक हुसैन नाल है यजीद नाल नहीं साडा तलक हुसैन नाल है यजीद नाल है नहीं ये गल मैं थोड़े तक पहुँचानी है अगर ये दो जुमले थोड़े ज़हन विच रह गए मेरी अगली गुफ्तगू करन तक तो इंशाल्लाह फजाइल दी मिराज हो जाएगी तवज्जो है मैं ये नहीं कहता ए मिंबर गवाए क्योंकि ये चाह पलूसी वाली जगह नहीं मैं ये नहीं कहता कि आमदे साल तक ये गल याद रवे दी नहीं इन्ना जरूर होवेगा अज रात तक ये मेरे लफज थोड़े समातां दे नाल टुकरांदे रहे तो जो है साडा तलक हुसैन नाल है यजीद नाल नहीं लो हुण इत्थे मैं जनाब गल मुकम्मल करन वास्ते दो वाकयात ऐसे ने जिन्हां दा मैं सहारा लेना चाहना पहला वाकया है जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा थोड़ा जिहा बोलना जी मजलस हुसैन दे विच बोलन दी बड़ी फजीलत मैं पहले दस छड़िया तवज्जो बंदा बह जाए तां वी इबादत बंदा बह के टुर जाए तां वी इबादत बंदा पखा लगे है समझ आए वह समझ आना भी शाह इबादत तवज्जो है जे समझ गया है उसकी जिहड़ी साह चल रही है वह साह चलना भी इबादत है तो जे सिर हलाए सिर हलाना भी इबादत है तो जे जबान बोल पवे किस्म कुरान के मिंबर गवाए फिर उस जबान के नाल अमीरे कैनात अली इब्ने अबी तालिब वादा कर देन हजरत इंसान तेरी जबान मैं अली दे जिक्र दे विच बोली है मैं अली होके तेरी जबान दे नाल वादा प्या करना कबर तू लैके हशर ताईं तैनू बोलन की जरूरत नहीं क्यों तेरी जात मैं अली बोलांदा या मेरे पुत्र बोलन आ हैदरी बहुत मेहरबानी तवज्जो है जी दो वाकया दा सारा गल मैं याद है तवज्जो है जे कि जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा वाकया किसे तो छुपिया नहीं भाई मुख्तार तवज्जो है मगर थोड़ा जा मैं इसनू अपने रंग दे विच एक नए अंदाज दे विच रोज़ दा सुनिया वाकया जनाब इब्राहिम नू आग च सटिया जी तस्दीक हो गई मैं ठीक पढ़ रहा सटिया गया अग थोड़ी नहीं आई ए इमाम वर्गा दी तकरीबन 15 मरले तो ज़्यादा ही अधू दुनी है ठीक है जी कनाल तो होवे दी चार दीवारी भी काफ़ी बुलंद है ये बादशाह लकड़ियाँ कट्ठियाँ कीतियाँ जान चार दीवारी दे बराबर उन्हां लकड़ियां नूं अग लग जाए फिर ये जिहड़े गिरदो नवाह दे बंदे ने सेक बर्दाश्त नहीं कर सकते इंजे गल है जी ते जिथे 9 मीलां दी अग होवे बोलियो मेरे नाल तवज्जो है जिथे 9 मीलां दी अग होवे चलो नौजवान तो मीलां नूं नहीं समझदे खुशकिस्मती है ज़्यादा बुजुर्ग बैठे ने ते चिट्टियां दाड़ियां वाले बैठे ने तुसीं ते मीलां नूं समझदे हो ना 9 मीलां दी अग
सरकार इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग दे विच परिंदियां कोल दरख्त छुट गए, घोंसले छुट गए, परिंदियां ने की परवाज, परवाज करके अग तो जा रहे ने दूर, क्योंकि अग तो दूर जाना जिंदगी, अग दे करीब जाना मौत। थोड़ा जा सफर मेरे नाल करना जी, तवज्जो है, यानी कि परिंदियां परवाज की, अग का सेक वधिया, परिंदे अपने घोंसले छड़े, दरख्तों तो उड़े, अग तो दूर जा रहे हैं। जिस वेले अग तो दूर जा रहे हैं ना, एक परिंदियां का काफला है जिहड़ा परवाज करके बड़ी तेजी के नाल अग तो दूर जा रहा है। जिस वेले थोड़ा जा फासला करके ना अगे पहुंचे ने, उन्हें की वेख्या है, एक निक्का सारा परिंदा, निक्के निक्के पर, छोटा सारा मूँह, बड़ी तेज परवाज करके वह अग के पासे जा रहे हैं। आहा हा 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 हा, सफर कर रहे हो जी, जेड़े नाल सफर कर रहे, इंशाल्लाह चंद लम्हों तो बाद हर वो जबान बोलेगी जेड़ी जबान अमीरे कायनात दे लंगर ते पलदी। तवज्जो है, गल उस बंदे नाल ए जेड़ा जिक्र प्रस्त है, जाकर प्रस्त बंदे नाल मेरी गल ही कोई नहीं। तवज्जो है, बेशक मुतमिन होकर बंदा बह जाए, क्यों कब्र दे विच जाकर काम नहीं आवना, जिक्र काम आवना। तवज्जो है जी, एक काफला प्रवास करके जा रहा है, ये छोटा सारा परिंदा बड़ी तेजी के नाल अग दे पासे जा रहा है। वो परेशान हो गए, उन्हें आखिया सी ये नालों जिसम च भी वड्डे, पार भी साढ़े वड्डे, सेक असी बर्दाश्त नहीं पे करते, ये जनाब परवाज करके अग दे पासे जा रहा है, पुछिए तो सही ना। उन्हें जनाब परवाज रोकी, उन्हें आख्या ए थोड़ा जा रुक जायो। हाँ, परिंदा रुक गया। की गल है, किधर जा रहे हो? उन्हें आख्या तुहानू नहीं पता इब्राहिम अग विच ने। ओए होए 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 होए, साडा तलक हुसैन नाल है, यजीद नाल नहीं, ये लफ्ज याद रखने ने, साडा तलक हुसैन नाल है, यजीद नाल नहीं। उन्हें आख्या जी किधर जनाबे आला? उन्हें आख्या तुहानू नहीं पता नौ मीलों की अग है, जनाबे इब्राहिम अग दे विच ने। हा हा, बहुत मेहरबानी जी, बहुत मेहरबानी। उन्हें आख्या सानू भी पता इब्राहिम अग दे विच ने, ते तू किधर पे जाना है? उन्हें आख्या मैं अग बुझाण जाना। बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी जनाब, बहुत मेहरबानी, मैं अग बुझाण जा रहा। उन्हें आख्या आफरी ने, क्या बात है, ऐ मजाक किया ना, ऐ तंज किया, क्या बात है, किबला आ गए, मैं इंशाल्लाह अपना पैगाम पहुँचा के थोड़ा जा। बिस्मिल्लाह जी, वाजिब उल इहतराम साढ़े बुजुर्ग, मालिक जिंदगी दराज करे, इजाजत है मैं सबक मुकम्मल कर लवा, किबला इजाजत है मैं सबक जी। बहुत मेहरबान जनाब, जिस पूछा ना किधर है? उन्हें आख्या इब्राहिम अग विच, तो जनाब तुसी किधर? उन्हें आख्या अग बुझाण। क्या बात है, पहले अपना जिसम वेख, अपने पर वेख, तो अपनी चुंज वेख, तो अपना मूँह वेख, नौ मीलों की अग है, तू अग बुझाण चलें, पानी कित्थे? उन्हें आख्या पानी मूँह वेच। आ हा हा हा, तो बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। तवज्जो है जी, पानी मूँह वेचे। उन्हें आख्या क्या बात है, नौ मीलों की अग ते अपना पहले मूँह वेख। वो ए गल पंजाबी दी है ना जी, ए बंदे आखदे नहीं अपना मूँह वेख पहले। तवज्जो है, इन्हें मजाक किया, उन्हें आख्या अपना पहले मूँह वेख। उन्हें थोड़ा जा गुस्सा लगा, हर बंदे विच गुस्सा होंदा है, जानवरों च भी, बंदियों च भी है, थोड़ा जा गुस्सा लगा। उन्हें जनाब परवाज की, तो थोड़ा जगे होया, उन्हें आख्या टलदा नहीं। तवज्जो है, ये नहीं जे टलदा, वो रुक गए। उन्हें आख्या जनाब सानू पता लग गया, तुसीं रुकदे नहीं, तुसीं टलदे नहीं, मगर अपने जान का मकसद तो दस जाओ ना, अगे मौत है, नौ मीलों की अग है, तो तुसीं जनाब रुकदे ही को नहीं पे, तुहाडे जान का मकसद की है? सानू अपने जान का मकसद तो दस जा ना, असी तेरे कबीले दे आ, तेरी बरादरी दे आ, मते तेरा मकसद साढ़े वास्ते नजात का जरिया बन जाए। बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी जनाब, बहुत मेहरबानी। तवज्जो है, इंशाल्लाह मैं अपने टाइम दे भी ड्यूटी मुकम्मल करनी, जितना टाइम मेरे भाई जान ने दिता है। तवज्जो है, नौ मीलों की अग, अपने जान का मकसद दस जा। बंदा सियाणा है, वह भी जिदा ना हो दोदा या, तवज्जो है जे ना, आया जानवर, जरा मैं मिसाल समझाण वा तो बंदे दे नाल, तवज्जो है, बस आया अकलमंद। उन्हें आख्या हुण ना ना मैं रुकिया, तो मते इन्हां दा गुनाह मेरे सिरे चढ़ गया, मैं दसा तो सही ना मैं चला क्यों हाँ। तवज्जो है जे,
जिस वेले पुछिया ना अपने जान का मकसद दस, मिंबर गवाए उस वेले हुद हुद ने अपनी परवाज रोकी, परवाज रोक के इन्हां दे पासे मूँह करके एक ऐसा जवाब दिता सोने दे पानी दे नाल लिखिया जाए, कीमत अदा नहीं हो सकती। हुद हुद दा छोटा जिहा मूँह, छोटे छोटे पर, छोटी जी जसामत, इन्हां दे पासे मूँह करके ना हुद हुद आंदा है, जे जान का मकसद पुछ रहे हो तो फिर पुछो, मैनू भी पता है 9 मीलों की अग मेरे को बुझदी नहीं, मेरी परवाज छोटी, मेरा जिसम छोटा, मेरे को पानी थोड़ा, आग नहीं बुझदी, मैनू भी पता है, मगर अल्लाह की अदालत होगी। जनाबे इब्राहिम होवन दे, मैं सीना चौड़ा करके अल्लाह ताला की अदालत विच ये मान दे करां दा ना कि मेरा तलक नमरूद नाल नहीं, इब्राहिम नाल है। आए हाय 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 हाय, तो जो है जी हैदरी, तो जो है जी बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। इसका नाम मजलसे हुसैन है कि मेरा तलक इब्राहिम नाल है, नमरूद का मैं कुछ नहीं लगता, मैं सड़ भी गया मेरा सड़ जाना फजूल नहीं जान लिया, मैं मर भी गया मेरा मर जाना फजूल नहीं जान लिया। कसम है कुरान दी, इयो मंजर 10 मुहर्रम का दिन चढ़िया है, जनाबे हुर नू जिस वेले पता लग गया ना कि नजात उस पासे, जड़ा मैं फरमान पढ़िया है वह फरमान मुकम्मल करना है, इन्नल हुसैना मिसबल हुदा वासफीना तो नजात। मेरे रसूल फरमाया उस जमाने वालों, मेरा हुसैन हदायत का चराग और कश्ती नजात है। तवज्जो है, मेरा हुसैन हदायत का चराग और कश्ती नजात है, यही गल थोड़े तक पहुँचानी है। जिस वेले जनाब 10 मुहर्रम का दिन चढ़िया, जनाबे हुर नू पता लग गया कि मैं तो पुठे रस्ते ते आ गया, तवज्जो है, ये तो फना वाला रस्ता है, नजात वाला रस्ता तो उधर है। अपना घोड़ा फड़िया, पुत्र नू पैगाम दिता, पुत्र भी टुर पिया, तवज्जो है, हलाल जादे होन तो टुर पैंदे ने। जिस वेले टुर पिया ना, तो जनाब खयामे हुसैनी और यजीदी खयामिया के जिस वेले दरमियान पहुँचिया ना, जेड़ा मंजर उद उद लाया यही मंजर बने है। जिस वेले जनाबे होर टुर पे ना, ये तजस्सुस करन लग पे, ये किधर टुर पे है, हमला तो नहीं करन लिया, जंग तो नहीं करन लिया। जिस वेले आध विष्कार जनाबे होर टुर गए ना, इन्हें सदा दी होर किधर, जुमला खा गए हो यार, ओए होए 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 हो, तवज्जो है, किधर जनाबे होर ने मुँह फेरिया, ये आंदे ने होर तेन पता नहीं उधर मौत है इधर जिंदगी है, अग दे पासे मौत, अग तू दूर जाना जिंदगी, ये ना आख्या होर तेन पता नहीं उधर मौत है इधर जिंदगी है, ऐशो इशरत इधर, दिरमो दिनार इधर, सोना चांदी इधर, बंगले कोठियां इधर, वो चंद लम्बिया की गेम है। तवज्जो है, क्योंकि 72 आए ना जी, इशारा कर रहा 72 ते 9 लाख चंद मिनट, उन्हें आख्या उधर मौत है, किधर जा रहे हैं। जनाबे होर ने जिस वेले ये लफज सुने ना कि उधर मौत है इधर जिंदगी है, भाई मुख्तार जी कसम है कुरान दी, मेरी जाकरी मेहनत दे नचोड़ जुमले मैं तोड़ी नज़र करना चाहना। जिस तरह हुद हुद ने जवाब दिता ना, जनाबे होर ने इन्हों के पासे मुँह करके सीना चौड़ा करके, जनाबे होर आंदे ने बोलो की पे बोलते हो, इन्हें आख्या उधर मौत है इधर जिंदगी है, उधर मौत है इधर जिंदगी है, उधर मौत है इधर जिंदगी है। जनाबे होर बोले उस जमाने दे बदबख्तो, याद रखो मैं हुर ऐसी जिंदगी पे लानत करता हूं जिसमें मोहब्बत शब्बीर नहीं। हैदरी, बहुत मेहरबानी जनाब, बहुत मेहरबानी, तवज्जो है, मैं ऐसी जिंदगी पे लानत करता हूं जिसमें मोहब्बत शब्बीर नहीं। जिस वेले बिल्कुल नजात दे दरवाजे ते जनाबे होर पहुँच गए ना, आखिरी जुमले फजाइल दे अपने बुजुर्गों नूं ज़्यादा देर ना करावां, जिस वेले जनाबे होर बिल्कुल नजात दे दरवाजे दे करीब पहुँच गए, इन्हां आवाज़ दिती जिस तरह परिंदे आवाज़ दिती है, तू रुकदा नहीं, तू टलदा नहीं, अपने जान का मकसद दस जा। जिस वेले इन्हां नूं पता लग गया ना होर रुकदा नहीं, टलदा नहीं, वापस नहीं मुड़दा, इन्हां आख्या होर अपने जान का मकसद दस जा, क्यों पै जाना है, ऐशो इशरत छड़ के क्यों जा रहे हैं। जनाबे होर ने मुंह पिछा किया, सीना चौड़ा करके
जनाबे होर ने आख्या जे जान दा मकसद पूछ दियो तो फिर सुनो माशर दा मैदान होवेदा मोहम्मद मुस्तफा दी कचारी होवेदी जनाबे सैयदा होवन दे अली मुर्तजा होवन दे मैं सीना चौड़ा करके जनाबे सैयदा दी अदालत दे विच ऐलान करांदा सैयदा मेरा तलक हुसैन नाल है यजीद नाल ने तवज्जो है मेरा तलक हुसैन नाल है यजीद नाल नहीं। दुनिया इबादत कर दी है आखिरी जुमले जी इबादत करनी चाहिए है दुनिया सजदे कर दी है सजदे करने चाहिए ने दुनिया रोज़ादार है बाबा जी रोज़े रखने चाहिए ने वीडियो बन रही है मत कोई बंदा समझे मैं इबादत इतराज कर रहा ना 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 इबादत दो किस्म की बोलियो किन्ने किस्म की दो किस्म की कुछ बंदे तो समझ गए ने ते जेड़े नहीं समझे मैं समझा जाना ये नमाज रोज़ नहीं पढ़ते रोज़ पढ़ी दी है कोई दावा कर सकता मेरी कबूल है तो जो है फिर कसम कुरान दी एक ना कबूल होने वाली है एक कबूल होने वाली है तो जो है जे फिर दो किस्म की इबादत हुई या ना नमाज सब तो वड्डी इबादत है कसम कुरान दी जे मुनाफक पढ़े ते मुंह ते पैनी है मोमन पढ़े ते मेराज बननी है तो जो है इबादत गुजारी जन्नत का नाम नहीं बंदे गर्मिया के रोजे लंबे लंबे मकसद पूछो जन्नत सारी रात कुरान की तिलावत मकसद पूछो जन्नत तो जो है हज ते हज मकसद पूछो जन्नत तलावत ते तलावत मकसद पूछो जन्नत रोजेदारी जन्नत वास्ते नमाज जन्नत वास्ते तलावत जन्नत वास्ते हज भाई सुनैन जी जन्नत वास्ते ते जे एदा ना जन्नत है तो जो है जे ते फिर इत्थे कि मैं गल ना कर जावां फिर कसम कुरान दी करबला दी सर जमीन ने जन्नत ते दोजख दा फैसला करबला विच ही हो गया है बिस्मिल्लाह बादशाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह इजाजत है तुहाडे दादे दी वकालत दे दो जुमले जनाब बहुत मेहरबानी बहुत मालक तुहाडी जिंदगी दराज करे इस तरह नूं ता कयामत शाह दा बाद रखे तवज्जो है जे इबादत जन्नत दा नाम है ते करबला दी सर जमीन ने जन्नत और दोजख दा फैसला दुनिया ते कर छड़िया है तो जो है जे दुनिया नूं गुमराह ना कर पुठे रस्ते ना पा कसम कुरान दी जे हज दा नाम जन्नत है ते 9 लाख दे विच हज ही मौजूद है बोलियो आखिरी जुमले ने मेरे फजाइल दे तवज्जो है 9 लाख दे विच हज ही मौजूद है जे नमाज दा जन्नत जे नमाज दा नाम जन्नत है 9 लाख दे विच नमाज ही मौजूद है जे हिफज कुरान करन दे नाल जन्नत लभदी हाफिज़े कुरान 9 लाख दे विच मौजूद है तवज्जो है हाजी मौजूद हाफिज़े कुरान मौजूद कारी मौजूद तहज्जुद गुज़ार मौजूद अजान उस पासे अजान इस पासे कलमा उस पासे कलमा इधर भी है नमाज उधर भी है हज इधर भी है हज उधर भी है ज़कात इधर भी है ज़कात उधर भी है तवज्जो है रोजादार इधर भी रोजादार इधर भी मगर करबला दी सर जमीन ने फैसला कर दिता जो हुसैन को छोड़कर परते रहे वो 1400 साल के बाद लानत के हकदार जो हुसैन के पीछे पड़ते रहे वो रहमत के हकदार बहुत मेहरबानी तो जो है जो मेरे हुसैन की आग ही नहीं रखता खबर नहीं रखता जो मेरे हुसैन की आग ही पीर नासिर शाह जी नहीं रखता वो जिंदा है मगर जिंदगी नहीं रखता बोलो जड़े हुसैनी बैठे हो यार तवज्जो है वो जिंदा है मगर जिंदगी नहीं रखता और करे हजार सजदे बुगदे शबीर में वो बंदा है मगर बंदगी नहीं रखता ये बिस्मिल्लाह मैं मुसाहिब पढ़ बहुत मेहरबानी अगर दुनिया समझ जाती फिर कुरान दियां तफसीरां बाजारां च चादरां ना मंगदियां मातमिया मातमी का पुत्र आ कोई जाकरी दावा नहीं कसम कुरान दी
गल करबला मुक जाती ना रोंद ना मातम करते। बादशाह अकबर की जवानी तो मुक जाती ना रोंद ना मातम करते। साडा बाजार बाजारां च आवण दा मकसद की है? असी तां बाजारां दे विच आए हां, कसम ए कुरान दी, मेरे मौला हुसैन दा 24 साल दा पुत्र ए ते कमर झुक गई। कोई 24 साल दा बुढ़ड़ा डिठा जे करबला दे विच कमर नहीं झुकी। कसम ए कुरान दी, करबला दे विच रत भी जारी नहीं होई। किस वेले रात जारी हुई है? जिस वेले शाम दे बाजार दे विच लोग पत्थर मार के आंदे रहे ने, जिन्हों टुरन दा वल नहीं आंदा। मैं कनीज दा पुत्र, अगले जुमले नहीं मैं पढ़ सकता। मेरा दिल चाहता मैं उस इमाम दे चंद जुमले पढ़ा चेलम दे दिन ना, जिसनू गैरत खा गई। जिस वेले कैदा छुट गई ने ना, ते करबला ते मम लाए ने, तो मेरे गजूर इमाम चचा अब्बास की कबर ते आए ने, कमर झुकी हुई, दाढ़ी दा रंग सफेद, रो के फरमेंदे ने, चाचा मैं वल आया। जेडे दर्दां ले बैठे हो, जेडे रोण इबादत समझ दो, जिन्हां दे दिल विच कबरे हुसैन ने, गल उस बंदे नाल है, चाचा मैं वल आया। सजाद कमर झुक गई आ, दाढ़ी दा रंग तब्दील हो गई, अखां विचों रत जा रही, सबब पुछ सकना? ओ कसम ए कुरान दी, गैरत दे कुरान ने ओ जवाब दिता है, बंदा सारी जिंदगी रोंदा रोवे हक अदा नहीं होंदा। मेरे गयूर इमाम रो के फरमेंदे ने, चाचा तनु चुप खा गई है, मनु गैरत खा गई। अल्लाह मान, अल्लाह मान, मिल गई खैरात, मैं मुतमिन बिल्कुल। अद रात दे वेले जमाने दा कमीना ते बदमाश मेरे गयूर इमाम नु पियांदा है, सजाद तेरियां कैदां मुक गईं, आज रुको मिन अल्लाह, तेरी अपनी मर्जी वतन ते वंजे, तेरी अपनी मर्जी शाम च रोवे, मैं तनु आजाद प्या करना। जिस वेले आजादी का नाम आया ना, मेरे गयूर इमाम दी रात वध गई, रो के फरमेंदे ने, कमीना मैं कोई तेरा पाबंद हाँ, हाय हाय तेरी वसदी है रोन मकदर दा, मैं कोई तेरा पाबंद हाँ। बड़ी जल्दी कर रहा जी, ये कमीना अपने सपाही नूं आंदा कुर्सी गिना, सजाद कमजोर है, खड़ नहीं सकता, मैं कुछ गल्लां करनियां ने, इसका सपाही जल्दी दे नाल कुर्सी गिना आ। ये कमीना दा सजाद कुर्सी ते बोल, सजाद कुर्सी ते बोल, जिहड़े पुराने आजादार बैठे हो, ओ कसम ए कुरान दी, ये कुर्सी दा नाम चाहता है, गैरत दे कुरान दी वरत वधदी। ये बार बार कुर्सी दा नाम चाहता है, गैरत दे कुरान दी वरत वधदी। जिस वेले बार बार इसरार किया सुना, सजाद कुर्सी ते बो, सजाद कुर्सी ते बो, रात वध गई, मेरे गयूर इमाम रो के फरमेंदे ने, तैको शर्म नहीं आंदी, हायो ई जाते ते मैं को कुर्सियां दे दे कईया, ओ ये था कई घंटे पाबंद थी के मेरिया फुफियां खड़िया करना मातम, तेरे मजहब जमातम जायजे, ओ ये था कई घंटे पाबंद थी के मेरिया फुफियां खड़िया, ते हाथ बन के मैं को हायो आहदी हाई, ते सजाद मैं बो थक भैया, ओ मैं को गोड़िया नाल बजे तेरे मेरिया जख्मी तलिया। अल्लाह मान, सजाद मैं खड़ नहीं सकदी, मेरे पैरां च वरम बन गए। अल्लाह मान, अल्लाह मान, एक कमीना अपने सपाही नूं आंदा है, जल्दी दे नाल कागज कलम दवात लिया, सजाद करबला तू लैके शाम ताईं तेरा बड़ा वड्डा नुकसान होया है, अपने नुकसान की फरिश्त बना, मैं तेरे नुकसान की कीमत पेसा। ओ गयूर अज़ादारो, जिस वेले नुकसान का नाम आया है, रात वध गई, मेरे गयूर इमाम रो के फरमेंदे ने, कमीना सारी शाही दे मेरी दादी दे रमाल दी कीमत नहीं बनती। अल्लामान, अल्लामान, ते बेवारस समाज के लुटी आई, ते सहरा विच बाल डराए नी, ओ असी उजड़ गए, ओ असी उजड़ गए, तू ईद की ती खयामत मां
ਨਾਮ ਜਲਾਏ ਨੇ ਰਾਤ ਵੱਧ ਗਈ ਮੇਰੇ ਗਯੂਰ ਇਮਾਮ ਦੇ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਦੋ ਖੂਨ ਅਲੂਦਾ ਉਹ ਦੁਰ ਕਿਨ ਗਏ ਨੀ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਮਾਸੂਮ ਹਟਾਏ ਨੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਬਰ ਕੇ ਦੇ ਮੇਰੀਆਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜ਼ਿਆਨਾਂ ਅੱਲਾ ਮਾਰ ਆਖਰੀ ਬਾਂਦੇ ਤਾਲਬੇ ਦਵਾ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ ਕੈਦਾਂ ਲਹਿ ਗਏ ਜ਼ੇਵਰ ਕਿਸ ਵੇਲੇ ਜ਼ੇਵਰ ਲੱਛੇ ਲੱਥਾ ਤੋਕ ਬਿਮਾਰ ਦੀ ਗਰਦਨ ਚੂ ਤੇ ਪੂਰੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਮਰ ਮਰ ਕੇ ਕਹਿ ਦੀਦੀ ਵਹਿਸ਼ਤ ਚੂ ਥੇ ਪਿਓ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਪਈਆ ਦੀਦ ਸਜਾ ਦੀਦੀ ਫੁੱਫੀਆਂ ਦੇ ਤੇ ਆਈ ਬੈਣ ਸਕੀਨਾ ਯਾਦ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਨ ਗਈ ਏ ਉਹ ਕਿਨ ਗਈ ਏ ਜਿਹੜੀ ਗਿਣਦੀ ਆਈ ਮੇਰੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਦੀ ਬਸ ਦਾਦਾਰੋ ਮਿਲ ਗਏ ਮਾਮਲ ਤ੍ਰੈ ਮਾਮਲ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਤੇ ਆ ਕੇ ਰੁਕ ਗਏ ਇਸ ਤੋਂ ਮੁਕਤਸਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਆਖਰੀ ਬੰਦ ਤੇ ਤਲਬੇ ਦਵਾ ਸਾਰੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਮਾਮਲਾ ਤੂੰ ਇੰਜ ਜਣੀਆਂ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਗਾਜ਼ੀ ਜ਼ੀਨ ਤੂੰ ਜਣਿਆ ਇੱਕ ਮਾਤਮੀ ਕਾਫਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਏ ਵੇ ਪੁੱਤਰ ਸਜਾਦ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅਸਾਂ ਟੁੜੀਆਂ ਆਈਆਂ ਜੰਗਲ ਆਇਆ ਬੇਗੋਰੋ ਕਫਨ ਲਾਸ਼ੀ ਆਏ ਹੁਣ ਤੇ ਮੁਵੱਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਏ ਸੋਹਣੀ ਕਰਬਲਾ ਵੀ ਵਸਦੀ ਏ ਕਬਰਾਂ ਬਣ ਗਈਆਂ ਨੇ ਵੇ ਸਜਾਦ ਸਾਡੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਡਸਾ ਅਸਾਂ ਪੁਰਸਾ ਦੇਈਏ ਸਾਡੇ ਵੀਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਡਸਾ ਅਸਾਂ ਪੁਰਸਾ ਦੇਈਏ ਸੱਯਦ ਸਾਜਦੀਨ ਇਸ਼ਾਰਾ ਪੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮਾਵਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਸੱਯਦ ਸਾਜਦੀਨ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬੇਣੀ ਬੇਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਏ ਜਿਹੜੀ ਹਸਰਤ ਦੀ ਅੰਗਲ ਮੂੰਹ ਚ ਪਾ ਕੇ ਕਦੀ ਸੱਜੇ ਵੇਂਦੀ ਏ ਕਦੀ ਖੱਬੇ ਵੇਂਦੀ ਏ ਉਬਾਲੇ ਕਦਮ ਚਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਗਯੂਰ ਇਮਾਮ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ ਨੇ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾਂ ਤੁਸਾਂ ਉਹਨੋਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਨਾ ਵੈਸੋ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨੋਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਏ ਮੇਰੀ ਆਲੀਆ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਇੰਜ ਵਸੀਆਂ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਸਾਵਨ ਦੇ ਬਦਲ ਵਸਦੇ ਨੇ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੀਆਂ ਵੇ ਸਜਾਦ ਉਹ ਅਕਬਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਕਾਰਨਾ ਮਾਤਮ ਯਾਰ ਕਾਰਨਾ ਮਾਤਮ ਤੇਰੇ ਮਜ਼ਹਬ ਚ ਮਾਤਮ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਅਕਬਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਹੈ ਜੇ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਬਿਰਾ ਦੀ ਕਬਰ ਡਿਸਾ ਜਿਹਨੂੰ ਟੁਰਦੇ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਰੱਜ ਕੇ ਪੁਰਸਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇੰਜ ਟੁਰੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਲੱਗਦੀ ਕੁਝ ਨਾ ਸੋ ਜਦੋਂ ਸਾਜਦ ਨੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਬਾਲੇ ਕਦਮ ਚ ਆ ਕੇ ਆਲੀਆ ਬਿਰਾ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆ ਕੇ ਇੰਜ ਬੈਠੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਨਮਾਜ਼ੀ ਤਸ਼ਚ ਬਹਿੰਦਾ ਹੈ ਪੀਰ ਨਾਸਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਸਮੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਧੀ ਪੇਕੇ ਵਿਹੜੇ ਆਵੇ ਅਗਰ ਪੇਕੇ ਵਿਹੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਦਰਦ ਵੱਧ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਸਮੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਉਹ ਵੇਲਾ ਯਾਦ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਬੇਗੌਰ ਉਹ ਕਫਨ ਲਾਸ਼ਿਆ ਹੈ 28 ਰਜਬ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਮੱਕੇ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਯਾਦ ਆਇਆ ਕਰਬਲਾ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਕਰਬਲਾ ਖਰੀਦੀ ਆਲੀਆ ਫਰਮਾਇਆ ਵੀਰ ਸ਼ਬੀਰ ਅੱਧ ਤੇਰਾ ਤੇ ਅੱਧ ਮੇਰਾ ਵਤਨ ਤੂੰ ਟੁਰਿਆ ਅੱਧ ਮੇਰਾ ਤੇ ਅੱਧ ਤੇਰਾ ਹੁਣ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਜੰਗ ਤੂੰ ਫਤਿਹ ਕੀਤੀ ਏ ਸ਼ਾਮ ਮੈਂ ਫਤਿਹ ਕੀਤੀ ਏ ਉਸ ਵੇਲੇ ਆਲੀਆ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜੰਗ ਮੁੱਕ ਗਈ ਏ ਸ਼ਾਮ ਕਰਨਾ ਮਾਤਮ ਯਾਰ ਕਰਨਾ ਮਾਤਮ ਹਾਇਓ ਕਰ ਬਲ ਦੀ ਤੇ ਆ ਕਰੀਏ ਵੀਰ ਮਿਜ਼ਾਨੇ ਉਹ ਕਿਆ ਬਚ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿਆ ਖਰਚ ਥਿਆ ਹੈ ਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਜਾਈ ਤੇਰਾ ਮੈਂ ਕੋਂ ਵੱਧ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਮੇਰਾ ਬਚ ਗਿਆ ਹੈ ਇੱਕ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਵੋ ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਦਾ ਹਤਾਮ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈ ਆਲੀਆ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਆਪਣੀ ਨਸਲ ਮੁਕਾ ਕੇ ਮੇਰਾ ਆਬਦ ਬਚਾ ਕੇ ਵਲੋਈ